अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज आए हम शिकार के लिए। मैं भी आया हूँ, आरिफ भाई भी आए हैं। तो आज इस्तेमाल करेंगे बेडकास्टिंग ऑडी कंपनी की लाइन YGR9 और फ्रॉग इस्तेमाल करेंगे नीले कलर में। सादा फ्रॉग है लेकिन बेहतरीन फ्रॉग है। और तो वीडियो पे बने रहे दोस्तों एंड तक, देखते आज क्या लग पाता। ऊपर करो। गजब के साइज दोस्तों आज के। चलो खड़े वीडियो बना। ये देखिए दोस्तों धड़के का साइज। माशाल्लाह क्या साइज है। आरिफ भाई ने मारे धड़का, कम से कम 1.5-2 किलो का धड़का है। गजब का साइज है धड़के का।